Hey guys, in this video हम लोग unbox करेंगे this Keychron K2 version 2. So I was looking for a keyboard that used to support both Mac and Windows. और काफ़ी यूट्यूबर्स को देखा था मैंने ये कीबोर्ड यूज़ करते हुए, so I was very keen on trying this one. So मैंने परचेज़ किया है ब्राउन स्विचेस. I know many of the people are looking for red versus brown कि कौन सा ज़्यादा उनको पसंद आता है, but I felt that brown would be like my choice because उसमें हम लोग को थोड़ा सा tactile feel ज़्यादा आता है as compared to red one. और it's basically a mixture between the blue and the red switches. So red switches में थोड़ा क्लिकीनेस थोड़ा कम था, बट ब्राउन में भी थोड़ा सा सप्रेस्ड आवाज़ आता है. सो आई विल शो यू द साउंड टेस्ट, पर पहले इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं. सो द फर्स्ट थिंग विच वी गेट इज़ दिस. तो यहाँ पे लिखा है इफ़ यू आर अ विंडोज़ यूज़र प्लीज़ फाइंड द अप्रोप्रिएट की कैप्स इन द बॉक्स. तो हम लोगों को की कैप्स भी फ्री में मिलते हैं. पहले तो मैक प्री इंस्टॉल्ड रहता है अंदर में मैक के कीज़, बट इफ़ यू वांट यू कैन ईजिली स्वैप दी वन विद दी विंडोज़ कीज़ एज वेल. तो ये रहा कीबोर्ड एंड इनिशियल इम्प्रेशंस इट्स हैवी, इट्स डेफिनेटली हैवी एंड आई वेंट फॉर द एल्यूमिनियम केसिंग. तो एक्चुअल में तो बॉडी प्लास्टिक का ही रहेगा, बट द साइड्स विल बी मेड अप ऑफ एल्यूमिनियम मेटल. सो दैट्स व्हाट इट इज़. सो इसे साइड करते हैं एंड हियर वी गो. हियर इज़ द कीबोर्ड. जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर में प्लास्टिक का ये कवरिंग है. सो आई विल रिमूव दिस वन एंड हियर वी गो गाइस. Isn't this a beauty? I really love this. और जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये thick भी है and it's heavy. So previously I was using this Dell KM636, I guess that's what the model number is. So ये था, but मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड ज़्यादा पसंद है. So ये RGB वाला है. जितने भी एल्यूमिनियम केसिंग वाले होते हैं that comes with RGB backlit pre-installed. तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें यूज़र मैनुअल मिलता है एंड देन यहाँ पे हमें चार्जिंग का और की कैप्स एक्स्ट्रा मिलते हैं. एंड वी ऑल्सो गेट दिस की रिमूवल टूल. तो जिससे अपने रिमूव कर सकते हैं की कैप्स को. यहाँ पे की कैप्स मिलते हैं. लेट मी शो यू. यहाँ पे ऑल्ट मिलेगा अपने को कमांड के बदले, ऑप्शन के बदले एंड एस्केप की के बदले. लेट्स सी व्हाट वी गेट. सो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास ऑल्ट है. लेट मी शो यू. I don't think you are able to see, but this is alt. Can you guys see? Wait, let me try to focus it. जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास alt मिलता है. Then we have this कहाँ गया कैमरा? हाँ, ये for the backlit options. Then एक और alt मिलता है हमें दूसरा साइड के लिए. And then we have this one. I don't know इसका क्या फंक्शन है, मुझे देखना पड़ेगा. It seems like ये वो मल्टीपल विंडो के लिए है. और यहाँ पे है हमारा फेवरेट escape की. It tries to escape. Yep, that's what we have. तो इसको हम लोग एक टू की मैं आपको दिखाऊंगा रिप्लेस करके, बट पहले सब बॉक्स के कंटेंट्स को साइड में करते हैं और दिखाते हैं और क्या क्या है. सो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको फिर से फोकस करना पड़ेगा क्या. तो यहाँ पे हमारे पास है ये कीज एंड दैट्स हाउ इट साउंड्स. मैं आपको टाइपिंग टेस्ट भी और करके दिखा दूंगा. ऊपर में वी गेट नथिंग और राइट साइड में भी हमारे पास कुछ भी नहीं है. दिस एंटायर फ्रेम इज एल्यूमिनियम एज यू कैन सी यहाँ पे. और ये साइड में हमें क्या मिलता है, यहाँ पे हमें मिलता है चार्जिंग के लिए USB-C. तो ये है USB-C यहाँ पे जिसके थ्रू आप इसको चार्ज भी कर सकते हैं एंड यू कैन यूज़ इट इन द वायरलेस मोड एज वेल एज इन वायर्ड मोड. ओके, सो यहाँ पे अपने पास ऑप्शन रहता है विंडोज़ और एंड्रॉयड एंड मैक OS को स्विच करने का. सो यू कैन यूज़ इट विद द iPad और इवन योर विंडोज़ टैबलेट और Chromebook. आई डोंट थिंक Chromebook सपोर्टेड रहेगा, बट स्टिल आई थिंक दिस इज़ व्हाट इट इज़. और यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन रहता है इसको ऑफ करने का, ऑन करने का एंड वायरलेस मोड में यूज़ करने का. एंड वर्जन 1 के कंपैरिजन में वर्जन 2 अगर की बात करें तो यहाँ पे ये जो स्विचेस हैं दीज आर मोर टैक्टाइल. सो अगर अपने विंडोज़
सो अगर अपने वर्जन 1 के साथ कंपेयर करें तो यहाँ पे ये जो स्विचेस हैं एज़ कम्पेयर टू वर्जन 1 दीज आर मोर टैक्टाइल। ऊपर में ये रेड डॉट्स करके एक वैसा फील है ताकि आप इसको आराम से टॉगल कर सकें। और पीछे आप देख सकते हैं ये प्योर प्लास्टिक है एंड यहाँ पे हमें हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलता है, एक ऐसे करके और एक ऐसे करके। सो इसके लिए एक पाम रेस्ट भी ये लोग सजेस्ट करते हैं यूज़ करने का, क्योंकि ये थोड़ा सा ऊपर है कुछ जनों के लिए, बट आई थिंक दैट फॉर मी इट्स कंफर्टेबल, द हाइट इज़ फाइन। अगर चाहे तो इसको अपना और ऊपर भी कर सकते हैं तो ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा। आई थिंक आई विल बी फाइन विदाउट द व्हाट यू से पाम रेस्ट, सो दैट्स हाउ इट इज़। तो अब इसको पावर ऑन करके दिखाते हैं इसको कैसे पेयर करके ऑन करें। तो उसके पहले यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये रहा इसका USB-C to C जिसको आप चार्ज कर सकते हैं जिसके थ्रू, एंड यहाँ पे है की कैप रिमूव करने का। सो लेट मी शो यू। सपोज़ मैं कमांड को अगर हटाना चाहूँ, सो आई जस्ट स्वैप इट लाइक दिस, ये अंदर अपने आप लॉक हो जाता है एंड देन आई जस्ट पुल इट आउट। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास ये ऑरेंज कलर का की कैप है इसके अंदर में। सो आई रिप्लेस इट फॉर एग्जांपल कमांड के बीच में, कमांड के बदले क्या था, शायद से ऑल्ट यहाँ पे आएगा ना। सो विल यूज़ दिस ऑल्ट और इसको बस ऐसे करके अपने प्रेस कर दिया एंड हियर इट गोज, परफेक्ट फिट। तो ये ज़्यादा आवाज़ भी नहीं करता लाइक दैट ब्लू स्विच, एंड काफ़ी सप्रेस करने वाला आवाज़ है। सो इट्स नॉट इरिटेटिंग फॉर योर नेबर्स जिसको आप इरिटेट करना चाहते हैं, बट एज वेल एज इट्स रियली स्मूथ टू टच। आई मीन द टाइपिंग एक्सपीरियंस इज़ रियली वेरी गुड आई थिंक। अगर आप इसको यूज़ करना चाहेंगे, बहुत सुंदर इसका फील है ऊपर में। यू विल एब्सोल्युटली लव टू टाइप ऑन दिस कीबोर्ड। सो दैट्स व्हाट इट इज़। सो यहाँ पे देखिए जैसे कि लिखा हुआ है नंबर ऑफ कीज़ 84 है, देन द स्विच टाइप इज़ मैकेनिकल, बैटरी है इसमें 4000 मिली एम्पेयर का। सो द वर्किंग टाइम अकॉर्डिंग टू देम इज़ 70 आवर्स विद बैकलिट ऑन, बट जितना मैंने सुना है अगर आप डेली यूज़ करते हैं तो आई थिंक 3 दिन तक चल जाता है इसमें। देन वी हैव चार्जिंग टाइम अराउंड 3 आवर्स, USB टाइप C है, ब्लूटूथ वायर्ड दोनों तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। और ब्लूटूथ का ऑपरेटिंग डिस्टेंस दिया हुआ विद इन 10 मीटर्स। सो विद इन 10 मीटर्स का दिया हुआ इसका रेंज है। सो लेट्स सी, यहाँ पे तो दीवार वगैरह पता नहीं लोग कैसे कंसिडर करते हैं नहीं करते हैं। सो दैट्स समथिंग टू ट्राई आउट। यहाँ पे ब्लूटूथ से सेट करने के लिए फ़र्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जो स्विच है अपने को टॉगल करना पड़ेगा बिटवीन ब्लूटूथ एंड केबल। सो अभी ये केबल मोड में है, सो लेट्स स्विच इट टू ब्लूटूथ। और अभी जैसे कि आप देख सकते हैं शी इज़ ऑन। सो दैट्स हाउ इट इज़। तो इसको पेयर करने के लिए फर्स्ट वील नीड टू प्रेस द फंक्शन बटन, द फंक्शन की, एंड फन को टाइप करके रखना है फॉर 4 सेकेंड्स। और अब ये पेयरिंग मोड में चल जाता है। सो फर्स्ट विल हैव टू गो टू ब्लूटूथ सेटिंग्स यहाँ पे। सो यहाँ पे कीक्रॉन आ गया है। So here we go, it's connected, the device is ready to move. So let me show you. So initial impressions, I really loved typing on this, and it's like really very comfortable to the hands and your palm. I mean, just typing on it, it's a treat really. So I would definitely say that if you have the budget, you should definitely try this one out. This is a great mechanical keyboard. और ज़्यादा समय में आपको इसका बैकलिट जितने भी ऑप्शंस हैं, आई गेस 15+ RGB ऑप्शंस है इसके अंदर में। लाइक जैसे मैंने सेट किया है, इसमें टाइप करते ही पीछे बैकलिट, पीछे से वो स्प्रेड वाला ट्रांजिशन आता है व्हेनेवर आई टाइप समथिंग रिगार्डिंग दैट कलर।
तो यहाँ पे एक और चीज़ है जो वर्जन 2 में लाया है इन्होंने, जो कि है कैप्स लॉक इंडिकेटर. सो व्हेन यू टर्न ऑन द कैप्स लॉक इट जस्ट लाइट्स अप. सो इसमें रेड कलर का इन लोग ने डाल के रखा है जो V1 में नहीं था. ऑल्सो एज़ कम्पेयर टू V1 ये थोड़ा और V शेप में है एज़ कम्पेयर टू जो फ्लैट था V1 के अंदर में. सो एज यू कैन सी, so I pretty much liked it. That's it for now. And if you liked it, I would appreciate if you click the like button. और कोई भी questions है तो इसे comment section में लिखें. And stay tuned for more such videos. And I hope to see you guys in my next video. Take care, guys.